So hello guys, welcome to my channel Civil Engineering and Services. In this lecture we will be discussing the we will be continuing from where I left in the previous lecture, that and we were discussing the class 11th NCERT economics. Okay, so hum log baat kar rahe the the various policies which the Indian government took in from the year 1950 to 1990. ओके तो इन 40 सालों में इंडियन गवर्नमेंट में जो जो पॉलिसीज ली थी, जो 5 ईयर प्लान्स डिवाइज हुए थे, वेरियस 5 ईयर प्लान्स, वी वेर लुकिंग एट द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ दोज 5 ईयर प्लान्स. सो नाउ वी हैव सीन इन द प्रीवियस लेक्चर दैट वाट वेर इट्स ऑब्जेक्टिव्स. ओके, वेरियस ऑब्जेक्टिव्स एंड गोल्स, वाट वेर दोज. And we have also discussed about P.C. Mohalanobis, who was known as the architect of Indian planning. Okay, and so in this lecture now we will be discussing about the various sectors of the Indian economy which were developed during this period. Okay, 1950 to 1990, through various 5 year plans we have implemented our required goals, our required objectives, and we have developed our sectors accordingly. Okay, now we will see that how we have used our 5 year plans and how the journey was. So instead of studying each 5 year plans individually, in the NCERT it has been discussed in this manner that we will be saying sector wise. Okay, so which sectors we will be looking at? First of all, we will be seeing the agricultural sector. Okay, that agricultural sector, how this agricultural sector was developed. Then we will be also looking at industry and trade. Okay, we will be also looking at the foreign trade policy. Okay, and we will be also looking at the consequent merits and demerits of the regulated economy, how this industries, how these sectors have performed over the time from 1950 to 1990. Okay, so now let us start with this agricultural sectors. The development in the agricultural sector can be briefly summed up, or we can say briefly can be categorized into 3 parts. Okay, so the first part was this land reforms. Okay, and then we had land ceilings as major reforms, and we had then green revolution. So these 3 major steps led to the growth of the Indian agriculture. So first of all we had land reforms. Okay, so land reforms plus our land ceiling. Okay, then sorry for the spelling mistake here, ceiling plus then our green revolution. So इन तीनों में ये 3 major स्टेप्स थे जिसकी वजह से हम लोग की टोटल एग्रीकल्चरल जो इकोनॉमी थी, एग्रोनॉमी जिसको बोल सकते हैं, वो टोटल चेंज हो गई. तो हम लोग इसको इंडिविजुअली एक एक करके डिस्कस करते हैं. सो फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट आर दिस लैंड रिफॉर्म्स. ठीक है, तो पहले क्या होता था कि जो एग्रीकल्चरल लैंड होती थी, ओके, सो यहाँ पे सपोज कुछ भी प्रोडक्शन हो रहा है, ठीक है, ओके, तो इसका जो रेवेन्यू गवर्नमेंट के पास आता था, ठीक है, यहाँ पे सपोज ये गवर्नमेंट है, तो व्हाट हैपेंड दैट देर वर लॉट्स ऑफ इंटरमीडियरी. ठीक है, इंटरमीडियरी कौन होते थे? जैसे कि ज़मींदार. ठीक है, ज़मींदार थे, जागीरदार थे, वेरियस नाम से उनको पुकारा जाता था. ठीक है, तो इन जागीरदार और ज़मींदार का काम कुछ नहीं, बस कलेक्शन ऑफ टैक्सेस. ठीक है, कलेक्शन ऑफ टैक्सेस. और ये लोग क्या करते थे, एक फिक्स्ड अमाउंट गवर्नमेंट को देते थे, ठीक है, और जो रिमेनिंग अमाउंट है वो अपने पास रखते थे. इससे क्या होता था कि दिस लेड टू ऑपरेशन ऑफ पीजेंट्स. ये लोग काफ़ी ज़्यादा पीजेंट्स को ऑप्रेस करते थे. ओके, पीजेंट्स वेर ऑप्रेस्ड.
ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि आपको फिक्स्ड अमाउंट ऑफ मनी गवर्नमेंट को देना है, ठीक है। तो अगर आपको यहाँ पे सपोज़ गवर्नमेंट को 5,000 रुपीज़ देना है, तो आप चाहेंगे अगर 50,000 आप यहाँ पे कलेक्ट कर सकते, कर पाए अगर आप, अगर पॉसिबल है, तो फिर आप क्या करेंगे, आप सिर्फ 5,000 देंगे और आपका प्रॉफिट यहाँ पे कितना हो जाएगा, 5,000 माइनस 50,000 माइनस 5,000, दैट विल मीन्स 45,000 का आपका प्रॉफिट होगा, है ना। तो इसीलिए ऐसा टाइप का सिस्टम जो था इंटरमीडिएट्स का था। तो फर्स्ट द स्टेप्स विच गवर्नमेंट टुक वाज द एबोलिशन ऑफ इंटरमीडियरी। गवर्नमेंट ने सोच लिया कि इंटरमीडियरीज को हटाना है, क्योंकि उनकी कोई ज़रूरत नहीं है फर्स्ट ऑफ ऑल। और सेकंड जो कारण है कि इस इन इंटरमीडियरीज के वजह से पेजेंट्स लोग काफ़ी ज़्यादा मतलब परेशान होते थे, ठीक है। और ये खाली ये मतलब रीजंस नहीं थे कि ऑपरेशन ऑफ पीजेंट्स, और भी रीजंस थे। काफ़ी एक इंटरेस्टिंग रीज़न था जो कि मैं आपकी आपको बताऊंगा कि क्यों ये एबॉलिशन ऑफ इंटरमीडिएट्स के साथ साथ और क्या रीज़न थे। तो देखिए, लैक ऑफ इंसेंटिव्स, ठीक है, लैक ऑफ इंसेंटिव्स टू द फार्मर्स। अब ये लैक ऑफ इंसेंटिव्स है क्या चीज़ है, राइट। तो देखिए, लैक ऑफ इंसेंटिव्स को समझने से पहले मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल बताता हूँ, दैट इज़ द केस स्टडी ऑफ रशिया। ओके, केस स्टडी ऑफ रशियन फार्मर्स। तो देखिए, रशिया में काफ़ी फर्टाइल लैंड है, और आपको पता ही है कि रशिया में काफ़ी ज़्यादा जो रशियन रशिया का जो एरिया है वो काफ़ी बड़ा है। इट इज़ द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट कंट्री टिल डेट, है ना। एंड जब वो सोवियत यूनियन में, तो और ज़्यादा कंट्रीज थे, तो और ज़्यादा बड़ा था। तो यहाँ पे केस स्टडी जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो कुछ ऐसा है कि जो रशियन फार्मर्स थे, व्हाट डिड डू, दे पैक्ड रॉटेन फ्रूट, जो सड़ा हुआ फ्रूट्स रहता था उनको क्या करते थे, उनको फ्रेश फ्रूट्स के साथ वो लोग पैक कर देते थे। तो ये क्या लैक ऑफ नॉलेज की वजह से था? नहीं, दिस वॉज नॉट ड्यू टू द लैक ऑफ नॉलेज। उन सभी को पता है कि अगर रॉटन फ्रूट्स को फ्रेश फ्रूट्स के साथ रखा जाएगा, तो जो फ्रेश फ्रूट्स है ये भी रॉटन ही हो जाएंगे, दिस विल ऑल्सो बिकम रॉटन, राइट। तो ये तो पता था, फिर भी वो लोग ऐसा क्यों करते थे, क्या उनको करने में मज़ा आता था? नहीं, दिस वॉज ड्यू टू द लैक ऑफ इंसेंटिव। ओके, लैक ऑफ इंसेंटिव क्या है, देखिए, जो जो भी ज़मीन था दैट वाज फुल्ली ओन्ड बाय गवर्नमेंट। सो लैंड वेयर ओन्ड बाय द गवर्नमेंट, ठीक है। तो अभी उसका जो भी आउटपुट होता था, जो भी फ़ायदा होता था, वो कौन देता था, गवर्नमेंट। सो प्रॉफिट्स जो भी था वो गवर्नमेंट के पास जाता था। फार्मर्स लोगों के लिए क्या था, फार्मर्स को जैसे अभी सरकारी नौकर को क्या होता है, सैलरी मिलती है, वैसे ही फार्मर्स को सैलरी दी जाती थी, ठीक है। तो चाहे वो अच्छा काम करे चाहे वो बुरा काम करे, उसको तो इतना सैलरी मिलना ही है। सो देर इज़ नो इंसेंटिव, इंसेंटिव मतलब कोई पुश नहीं है उसको कि वो अगर ज़्यादा अच्छा आउटपुट प्रोड्यूस करेगा या फिर ज़्यादा अच्छी तरीके से पैकिंग करेगा तो उसका कोई फ़ायदा होगा, ठीक है। तो फार्मर्स के लिए क्या था, नो लॉस, ठीक है, नॉर प्रॉफिट। तो इसी वजह से क्या था कि फार्मर्स जो थे कि ह्यूजली डीमोटिवेटेड रहते थे कि उनको जितना पैसा मिलना है उतना तो मिलना ही है, तो अच्छे से पैकिंग करके क्या करूँ, उससे अच्छा है कि जो सड़ा गला जो भी है उसको भी पैक कर दो। तो इसीलिए क्या होता था कि ह्यूज गवर्नमेंट गवर्नमेंट को ह्यूज लॉसेस होते थे, ठीक है, ह्यूज लॉसेस टू गवर्नमेंट। जिस कारण ये जो रशियन जो मॉडल है, ये इसका एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है कि तो सोशलिस्टिक इकोनॉमी है, इसका एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है। तो देखिए, कुछ हद तक इंडियन केस में भी यही हो रहा था, लैक ऑफ इंसेंटिव टू फार्मर्स, ठीक है, क्योंकि वो लोग अपनी मेहनत ज़रूर कर रहे थे लेकिन उसका जो आउटपुट, उसका जो फ़ायदा होता था, वो फ़ायदा उनको नहीं मिलता था, वो फ़ायदा जाता था ज़मींदार्स की ओर, ठीक है। तो इसलिए क्या होता था कि एक टाइम तो ऐसा आएगा ही कि सबको रियलाइज़ होगा कि इतनी ज़्यादा मेहनत करके क्या करे, फालतू में जितने भी मेहनत करते सब तो ज़मींदार लोग ले लेते पैसा, तो मुझे तो कुछ नहीं मिलता। तो इसलिए ये जो लैक ऑफ इंसेंटिव के कारण इंडिया इंडिया में एग्रीकल्चरल लैंड की कमी नहीं थी, बट ड्यू टू दिस लैक ऑफ इंसेंटिव द प्रोडक्टिविटी वॉज लो। ओके, लो प्रोडक्टिविटी।
क्योंकि यहाँ पे इंटरमीडियरी आ जाते थे और वो लोग सारा पैसा ले लेते थे, तो कोई उनके पास मोटिवेशन नहीं था, ठीक है, लैक ऑफ मोटिवेशन भी कह सकते हैं इसको। लेकिन जब इंटरमीडियरीज को हटाया गया तब वो लोग उन लोगों को इंसेंटिव मिलने शुरू हुए। ओके, तो फिर उन्होंने अच्छे से प्रोडक्शन करना स्टार्ट की। सो इसको कैसे पॉसिबल किया गया कि लैंड्स वेर रीडिस्ट्रीब्यूटेड। ओके, रीडिस्ट्रीब्यूटेड टू होम, रीडिस्ट्रीब्यूटेड टू द एक्चुअल टेलर्स, जो एक्चुअल ज़मीन में काम करते हैं उन्हीं को ये लैंड्स रीडिस्ट्रीब्यूट किए गए, ठीक है। लेकिन ये जो लैंड रिफॉर्म्स है ये सारे स्टेट्स में इक्वली इम्प्लीमेंटेड हुए थे, ऐसा नहीं है, ठीक है। ये आपके वेस्ट बंगाल एंड केरला, ठीक है, इन दोनों स्टेट में ये काफ़ी अच्छी तरीके से इम्प्लीमेंट हुए थे, ठीक है। वेर इम्प्लीमेंटेड मेनली बिकॉज ऑफ द विल ऑफ द गवर्नमेंट। ओके, विल ऑफ द गवर्नमेंट उनका था कि गवर्नमेंट वहाँ की कमिटेड थी, वेस्ट बंगाल एंड केरला की कमिटेड थी कि नहीं, हमको जो है फार्मर्स को ज़मीन देना ही है। तो इसीलिए वेस्ट बंगाल एंड केरला में लैंड डिस्ट्रीब्यूशन हुआ, ज़मींदारों से डायरेक्टली ज़मीन छीन कर गरीब किसानों को दे दिया गया। एंड आप क्लास 9th के NCERT में भी देखेंगे, उसमें जो चैप्टर है पॉवर्टी एज ए चैलेंज, उसमें मेन रीज़न एक बताया गया कि केरला और वेस्ट बंगाल में जो जो मतलब गैप ऑफ इनकम है वो काफ़ी हद तक कम है, ठीक है। पॉवर्टी रिडक्शन वेस्ट बंगाल और केरला में जो हुआ है, दिस वाज मेनली ड्यू टू पॉवर्टी वाज रिड्यूस्ड मेनली ड्यू टू दिस लैंड रिफॉर्म्स। ओके, सो ये एक एक्स्ट्रा पॉइंट है, इसको ये इस चैप्टर से रिलेटेड नहीं है, बट दिस वाज द साइड इफेक्ट। ओके, फ्यूचर में जाके ऐसा हुआ था, बट अदर स्टेट गवर्नमेंट्स उतनी ज़्यादा कमिटेड नहीं थी, इट्स वेयर नॉट सो कमिटेड, जिस वजह से ये लैंड रीडिस्ट्रीब्यूशन फेलियर हो गया ओवरऑल इंडिया में, ठीक है। अभी इसके बाद जो है लैंड सीलिंग। ओके, तो लैंड सीलिंग क्या है कि गवर्नमेंट ने एकदम फिक्स कर दिया कि मैक्सिमम लैंड एक आदमी, एक इंडिविजुअल कितना रख सकता है, मैक्सिमम लैंड बाय एनी प्राइवेट इंडिविजुअल वो कितना है फिक्स हो जाएगा, ठीक है, इट विल बी फिक्स्ड, कोई उसमें ज़्यादा नहीं हो सकता, कुछ भी हो सकता है, आर्बिट्रेरी कोई भी एक सीलिंग है, बट वो लैंड सीलिंग क्या है फिक्स हो जाएगा, ठीक है। ये किया था, लेकिन इसमें भी काफ़ी सारे लूप होल्स थे, जैसे कि प्रॉपर क्या क्या करते थे फार्म जो ज़मींदार थे वो क्या करते थे कि केस कर देते थे अगेंस्ट अगेंस्ट गवर्नमेंट। इसके वजह से क्या होता था कि जुडिशियरी अपना डिसीजन देने में टाइम देता था, तो उस टाइम में वो क्या करते थे, वो टाइम में वो लोग अपना जो ज़मीन था उसको अपने रिलेटिव्स के नाम पे रजिस्टर कर देते थे, ठीक है। तो बहुत टाइम पे ऐसा भी हुआ है कि जैसे ज़मींदार लोग अपने ज़मीन में बहुत सारे किसानों से काम करवा रहे, तो उनको पूरा भगा दिया गया और बोलने लगे कि नहीं, इस ज़मीन में हम ही लोग काम करते हैं, ठीक है। तो अभी कोई प्रूफ तो नहीं कर सकता है कि आप नहीं काम कर सक कर करते हो या फिर ऐसा कुछ, तो ऐसा भी केस हुआ था, लूप होल्स काफ़ी सारे थे, ठीक है। लेकिन जैसे कि मैंने पहले कहा कि वेस्ट बंगाल और केरला की गवर्नमेंट, ये दोनों गवर्नमेंट काफ़ी स्ट्रिक्ट इम्प्लीमेंटेशन उन्होंने किया था। कुछ हद तक पॉलिटिकल फैक्टर भी रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि वेस्ट बंगाल और केरला दोनों में उस टाइम पे CPIM की गवर्नमेंट थी, जो जिस कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया मार्क्सिस्ट उसकी गवर्नमेंट थी, ठीक है। ये भी काफ़ी हद तक रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि पूरा लेफ्टिस्ट लेफ्ट उनका इंक्लिनेशन पूरा सोशलिस्टिक व्यू पॉइंट से वो लोग ज़्यादा सोचते हैं, ठीक है, एकदम एक्सट्रीम लेफ्ट में आता है ये सब पार्टी। तो इसीलिए जो लैंड रीडिस्ट्रीब्यूशन है दैट वाज वेरी मच केटरिंग टू देयर पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज, ठीक है। तो खैर, लूपहोल्स के होने के बावजूद भी ये जो लैंड सीलिंग एंड जो लैंड रिफॉर्म्स है ये काफ़ी हद तक इंडिया इंडिया में प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने में मदद किया, लेकिन इतनी भी ज़्यादा प्रोडक्टिविटी नहीं बढ़ी कि इंडिया अपनी इंपोर्ट करना बंद कर दे। मेजर जो अचीवमेंट हम लोगों का हुआ था दैट वाज थ्रू ग्रीन रेवोल्यूशन। ओके, सो ग्रीन रेवोल्यूशन वाज द टर्निंग पॉइंट इन फॉर इंडियन इकोनॉमी, ठीक है।
तो इसको हम लोग सेपरेटली पढ़ते हैं. ओके सो लेट अस गो टू द नेक्स्ट स्लाइड. ओके ग्रीन रेवोल्यूशन, इसमें क्या हुआ था, देखिए ग्रीन रेवोल्यूशन एज यू ऑल नो कि 1970s के डेकेड्स में इन 1970s एग्रीकल्चरल आउटपुट क्या हुआ था कि वाज एग्रीकल्चरल आउटपुट वाज मैनीफोल्ड इंक्रीज. ठीक है, डबल ट्रिपल नहीं, बहुत टाइम्स वो एग्रीकल्चरल आउटपुट बढ़ गया था. ठीक है, इसका कारण क्या था, व्हाट वाज द रीज़न बिहाइंड दिस सडन ग्रोथ, सडन राइज इन एग्रीकल्चरल आउटपुट. तो कुछ चीज़ें हमने चेंज किए थे, दैट इज़ फर्स्ट जो हमने जो चेंज किया था दैट वाज द सीड्स. ओके सीड्स विच वेर यूज नाउ वेर कॉल्ड HYV, दिस इज़ नोन एज हाई यील्ड yield variety. ओके सो हाई yield variety seeds ये हमने यूज़ करना शुरू किया, लेकिन सिर्फ हाई yield variety seeds इतने जो ट्रेडिशनल सीड्स के मुकाबले ये लोग क्या करते थे, ये हाई yield variety seeds होते क्या ही, मैं आपको बताता हूँ. देखिए हाई yield seeds कुछ नहीं, अगर सोचिए ट्रेडिशनल सीड्स है और सपोज़ एक ये गेहूँ का पेड़ है, ठीक है गेहूँ का फसल एक एक है, तो अगर मान लीजिए यहाँ पे 10 ग्रेन्स है एक एक प्लांट में, ठीक है तो यहाँ पे मान लीजिए 10 ग्रेन्स है. ओके देन दिस इज द ट्रेडिशनल सीड, और जो HYV सीड होगा वो कैसा होगा, वो आपका बहुत ज़्यादा डेंस होगा. ठीक है, मतलब एक ही आउटपुट में एक ही लैंड में हम लोग क्या कर रहे हैं, जो प्लांट का जो यील्ड है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जा रहा है. ठीक है, अगर मान लीजिए कि 1 हेक्टेयर की ज़मीन है और वहाँ से पहले सपोज़ 40 किलो हमको गेहूँ मिलता था, तो अभी उसी 1 हेक्टेयर ज़मीन में हमको 80 किलो या 100 किलो मिला, क्योंकि एक ही प्लांट में वो जो सीड्स है ये बहुत ज़्यादा डेंसली, ये मतलब सीड डेंसली अपने जो क्रॉप्स ग्रेन्स है वो बहुत ज़्यादा डेंस तरीके से उगते हैं. तो दिस वाज HYV सीड्स. ओके नाउ HYV सीड्स अकेले अपने मैजिक करेंगे ऐसा कुछ नहीं था, HY सीड्स के बहुत सारे रिक्वायरमेंट भी था, दैट इज़ मोर वाटर वाज रिक्वायर्ड. ठीक है, केमिकल फर्टिलाइजर्स चाहिए था, अभी ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर्स या फिर बिना फर्टिलाइजर्स के काम नहीं चलने वाला, तो केमिकल फर्टिलाइजर्स नीड वाज नीडेड. ओके एंड ऑल्सो पेस्टिसाइड्स वीडिसाइड्स वगैरह ये सब बहुत ज़्यादा ज़रूरत था, इंसेक्टिसाइड्स इन सब की ज़रूरत ज़्यादा थी. ठीक है, तो पेस्टिसाइड वीडिसाइड्स के अलावा भी क्या था कि इरिगेशन, देखिए मोर वाटर दैट इज़ मोर इरिगेशन, इरिगेशन फैसिलिटीज़ इंडिया में कुछ खास नहीं थे जब हम लोग की आज़ादी हुई, लेकिन फिर भी हम लोग को ये HY 1970s तक आते आते हम लोग को वो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना पड़ा कि इरिगेशन किया जा सके. अगर ग्रीन रेवोल्यूशन लाना था तो फिर इरिगेशन ज़रूरी था, बिना इरिगेशन किए पॉसिबल नहीं था. ठीक है, और सबसे जो इम्पोर्टेंट बात है, इन सब का प्रॉपर मिक्सचर होना चाहिए, प्रॉपर मिक्सचर ऑफ ऑल अबव. तो ऐसा नहीं कि पानी मन मुताबिक दे दिया, केमिकल फर्टिलाइज़र मन मुताबिक दे दिया, ऐसा नहीं. तो प्रॉपर मिक्सचर भी होना ज़रूरी था, इस प्रॉपर मिक्सचर के लिए प्रॉपर नॉलेज भी ज़रूरी था. ठीक है, क्योंकि देखिए ये तो नई टेक्नोलॉजी थी उस समय, तो जब ये HYV सीड्स आए तो ये तो फार्मर्स को पता नहीं था पहले से कि इसको कैसे यूज़ करना है, कितना केमिकल फर्टिलाइज़र डालना है, कितना पानी डालना है, कि कब कब पानी डालना है. तो इसमें भी गवर्नमेंट को इनिशिएटिव लेना ज़रूरी था. हम लोग देखेंगे कि गवर्नमेंट ने कैसे इनिशिएटिव लिया है. तो ग्रीन रेवोल्यूशन के मेनली दो फेज में ये डेवलप हुआ था, दैट इज़ फेज़ 1. फेज़ 1 में क्या हुआ कि ये मिड अपने 1960 से लेकर 1970 तक हम लोग बोल सकते हैं ये फेज़ 1. तो इसमें बस इंट्रोडक्शन हुआ कुछ स्टेट में, वो कौन कौन सी स्टेट्स थी,
that was Punjab, then Andhra Pradesh, okay, and Tamil Nadu. ये तीन स्टेट्स थे जो कि उस समय पे काफ़ी रिच स्टेट्स थे, वेल ऑफ स्टेट्स थे, जिनके पास अच्छा, जिनके फार्मर्स काफ़ी अच्छा कमा लेते थे. तो इन स्टेट्स, ये जो स्टेट्स थे, यही स्टेट्स में फ़ायदा हुआ, ठीक है, क्योंकि यहाँ के फार्मर्स न्यू टेक्नोलॉजी में रिस्क लेने के लिए तैयार थे, क्योंकि ऑलरेडी वो लोग ट्रेडिशनल फार्मिंग से काफ़ी ज़्यादा, काफ़ी उन इकोनॉमी कंडीशन जो थी उनकी वो अच्छी थी उस टाइम पे. बट फेज़ टू में क्या हुआ कि ये धीरे धीरे पूरे इंडिया में फैलने लगा. ओके, 1975 to 1985, तो HYV टेक्नोलॉजी क्या हुआ कि पूरा कंट्री में धीरे धीरे फैलने लगा. HYV स्प्रेड, एंड एक तो HYV भी फैलने लगा, और क्या हुआ कि मोर वैरायटी ऑफ क्रॉप्स, ठीक है, मोर वैरायटी ऑफ क्रॉप्स वेर प्रोड्यूस्ड. पहले क्या होता था कि फेज़ वन में सिर्फ हम लोगों ने वीट एंड राइस ही उगाया, ओके, लेकिन बाद में हमने ये पल्सेस पे भी हमने इसको HYV सीड्स यूज़ करने शुरू किए, दाल वगैरह में, ठीक है. तो इस हिसाब से क्या हुआ कि फेज़ वन एंड फेज़ टू का डेवलपमेंट हुआ. नाउ एज अ रिज़ल्ट ऑफ दिस ग्रीन रेवोल्यूशन क्या हुआ कि इससे सबसे पहले जो हुआ, सबसे पहले जो इंडिया को फ़ायदा हुआ, दैट इज़ इट एनेबल्ड सेल्फ सफिशियंसी. इंडिया सेल्फ सफिशियंट हो गया, इम्पोर्ट करना बंद कर दिया, ठीक है, इम्पोर्ट वाज रिड्यूस्ड टू नन फॉर फूड ग्रेन्स ओनली, ठीक है. दूसरे चीज़ों में इंडिया तभी भी एक्सपोर्ट इम्पोर्ट करता था, लेकिन फूड ग्रेन्स में इम्पोर्ट करना बंद हो गया. रैदर इंडिया बिकेम एक्सपोर्टर ऑफ फूड ग्रेन्स, became exporter of rice and wheat. India अभी भी rice and wheat export करता है, and इसका main reason क्या है कि क्यों ये rice and wheat export कर सकता है, because there was a huge surplus of food grains due to this green revolution only, ठीक है. and एक और जो फ़ायदा हुआ, दैट इज़ गवर्नमेंट वाज एबल टू बिल्ड बफर स्टॉक, ओके. तो ये बफर स्टॉक क्या होता है, मैं आपको एकदम शॉर्ट में बताता हूँ. दिस इज़ एक्चुअली दिस बफर स्टॉक कॉन्सेप्ट, ये बताया गया है क्लास नाइन्थ के जो चैप्टर है फूड सिक्योरिटी इन इंडिया, वहाँ पे, ओके. तो इंडिया में देखिए दो तरह के, मतलब स्टॉक्स होते हैं. एक तो रेगुलर स्टॉक होता है, जिससे हमारा पूरे कंट्री में जितने भी स्टेट्स वगैरह हैं उनको उनको फूड ग्रेन्स प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है. अब मान लीजिए सपोज़ पंजाब है, ओके, पंजाब एक स्टेट है, राइट. तो पंजाब में हो सकता है कि यहाँ पे मेरा जो राइस का प्रोडक्शन है काफ़ी ज़्यादा हो रही है, या फिर वीट की प्रोडक्शन मेरी काफ़ी ज़्यादा हो रही है, तो पंजाब ने तो अपना तो सेल्फ़ कंजम्पशन किया, ओके, सेल्फ कंजम्पशन पंजाब ने किया, लेकिन जो सरप्लस है उसको क्या करे, उसको तो डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा. हो सकता है कि अब मान लीजिए छत्तीसगढ़ है, ठीक है, तो छत्तीसगढ़ में एज यू नो कि वहाँ पे जो एग्रीकल्चरल लैंड है वो काफ़ी कम है, वहाँ पे पहाड़ ये सब ज़्यादा है, प्लस वहाँ पे फॉरेस्ट एरिया भी काफ़ी ज़्यादा है. तो ये जो सरप्लस है, सरप्लस तो छत्तीसगढ़ तक पहुंचाना पड़ेगा. तो ये काम कौन करता है, ये काम करता है फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, दैट इज़ FCI, ठीक है. तो पंजाब से क्या करता है, वो जो सरप्लस है वो फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया ख़रीद लेता है, एंड देन दे रीडिस्ट्रीब्यूट इट टू द स्टेट्स वेयर देर इज़ ए डेफिसिट इन द एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन, ठीक है. तो ये तो अपना रेगुलर स्टॉक हो गया. नाउ व्हाट इज़ बफर स्टॉक, बफर स्टॉक इज़ नथिंग बट देखिए बफर स्टॉक कब काम में आता है, हो सकता है कि ऑल ओवर द कंट्री बैड मानसून हो गया,
या फिर सपोज़ कोई स्टॉर्म हो गया, ख़ास करके हेल स्टॉर्म जो होते हैं, जो कि मतलब बर्फ़ गिरता है आसमान से, वो काफ़ी ज़्यादा डिवास्टेटिंग होता है क्रॉप्स के लिए, ठीक है। या फिर कोई मेजर सपोज़ कोई पेस्ट अटैक हो गया, पेस्ट अटैक, अभी हाल ही में उड़ीसा में पेस्ट अटैक हुआ है जिसमें काफ़ी फसल वहाँ पे बर्बाद हो गया है, तो पेस्ट अटैक हो गया, तो इससे क्या हो सकता है कि कभी भी ऐसा टाइम आ सकता है कि हम लोग एज ए होल कंट्री में कुछ इफेक्ट पड़ गया और कोई भी स्टेट मतलब ड्रॉट्स आ गया या फिर बैड मानसून की वजह से पूरे कंट्री की ही जो आउटपुट है वो काफ़ी कम हो गई, ठीक है। तो उस टाइम पे हम लोग क्या करते हैं, हम लोग अपने बफर स्टॉक से निकालते हैं खाना। तो ये बफर स्टॉक क्या है कि इसका एक मिनिमम रिक्वायरमेंट, एक मिनिमम कोटा रहता है जिसमें हमको वो मेंटेन करना पड़ता है कि यहाँ पे हाँ 35 मिलियन, 35 मिलियन टन्स आपको गेहूँ रखना है तो रखना है एट ऑल टाइम्स, ठीक है। तो ये हर साल मेंटेन किया जाता है, ठीक है। ये जो नॉर्मल जो रेगुलर स्टॉक जो ख़रीदा जाता है इसमें से बफर स्टॉक में भी थोड़ा थोड़ा करके डाला जाता है, तो ये मिनिमम अमाउंट ऑफ दिस मिनिमम कोटा ऑफ ऑल द फूड ग्रेन्स, ऑल द इम्पॉर्टेंट पल्सेस वगैरह, मतलब जो ज़्यादा दिन तक रह सकता है उसका बफर स्टॉक मेंटेन किया जाता है, ताकि एट द टाइम ऑफ इमरजेंसी, एट द टाइम ऑफ इमरजेंसी इसको यूज़ किया जा सके। सो दिस इज़ ऑल अबाउट बफर स्टॉक, आई होप आपको समझ में आया हो। तो कुछ मेजर कंसर्न्स भी थे, ऐसा नहीं कि ग्रीन रेवोल्यूशन में सब कुछ अच्छा ही हुआ, कुछ मेजर कंसर्न्स जो कि उस टाइम पे इकोनॉमिस्ट जिसको लेकर कंसर्न थे वो क्या क्या थे कि उनको डर था कि जो गैप बिटवीन रिच एंड पुअर फार्मर्स विल वाइडन, ये सबसे बड़ा डर था। तो ये क्यों ये डर पैदा हुआ, देखिए आपको आपने पहले देखा कि यहाँ पे काफ़ी सारे मतलब इनपुट्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। सीड्स जो है वो भी कॉस्टली, वाटर भी ज़्यादा चाहिए, केमिकल फर्टिलाइजर्स भी चाहिए, पेस्टिसाइड्स, वीडिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड, ऊपर से प्रॉपर नॉलेज भी चाहिए, तो इतना सब कुछ तो पुअर फार्मर्स के लिए करना पॉसिबल नहीं होता है, ठीक है। तो रिच फार्मर्स ही क्या है कि इस टेक्नोलॉजी का फ़ायदा उठा सकते हैं, बट ड्यू टू अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट पॉलिसीज, गवर्नमेंट इनिशिएटिव, अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स क्या हुआ कि ये सारे, ये जो डर था कि गैप बिटवीन रिच एंड पुअर फार्मर्स विल इंक्रीज, ये डर सच में नहीं बदला, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने क्या इनिशिएटिव्स ली, पहले तो सीड्स में सब्सिडी दिया गवर्नमेंट ने, ठीक है, सीड्स में सब्सिडीज दी। सिमिलरली फर्टिलाइजर्स जो थे वो भी सब्सिडाइज रेट में गवर्नमेंट ने देना शुरू किया। उसके बाद इरिगेशन फैसिलिटीज़ प्रोवाइड किए गई, ठीक है, इरिगेशन फैसिलिटीज़, और वो भी मतलब कॉस्ट ज़्यादा कॉस्ट में नहीं, वेदर प्रोवाइडेड एट चीप रेट, ठीक है। कई जगह पे फ्री इलेक्ट्रिसिटी भी दिए गए, क्रॉप लोन्स को एक्सेसिबल किया गया, ऐसा नहीं कि क्रॉप लोन्स वेयर मेड, मोर एक्सेसिबल, क्रॉप लोन्स को एक्सेसिबल किया गया। उसके बाद रिसर्च इंस्टीट्यूट भी एस्टेब्लिश किए गए जो कि फार्मर्स को रिक्वायर्ड इनपुट दे सके, ठीक है। तो ये सारे जो स्टेप्स थे इससे हम लोगों को पता चल रहा है कि स्टेट का क्या कितना बड़ा रोल हो सकता है एक डिज़ास्टर को रोकने में, मतलब ये बहुत बड़ी डिज़ास्टर होती है अगर रिच एंड पुअर फार्मर्स ऐसे ही गैप बहुत ज़्यादा है, ऊपर से अगर और ज़्यादा गैप बढ़ जाते तो पुअर फार्मर्स का क्या हाल होता। तो प्रॉपर गवर्नमेंट इनिशिएटिव की वजह से हम लोग काफ़ी कुछ सुधार सकते हैं, ठीक है। अच्छा, तो ये जो सब्सिडीज़ हमने प्रोवाइड की, सीड सब्सिडी और फर्टिलाइजर सब्सिडी, इन सब पे एक नेगेटिव पॉइंट भी उठ के सामने आता है, दैट इज़ वहाँ पे NCERT की बुक में एक छोटे से बॉक्स में दिया गया है, ये थोड़ा अलग टॉपिक, अलग अलग तरीके से इस पे बात करता है कि डिबेट ओवर सब्सिडीज, आई थिंक दिस इज़ नॉट विजिबल प्रॉपरली, एक सेकेंड। सो देर इज़ ए डिबेट ओवर सब्सिडीज, तो ये डिबेट्स क्या है,
ये हम लोग देखेंगे। ओके, तो इसमें दो आपके बोल सकते कि एक फॉर में डिबेट जाता है और एक अगेंस्ट में डिबेट जाता है, ठीक है। तो फॉर वाले क्या बोलते हैं और अगेंस्ट वाले क्या बोलते हैं ये हम लोग देखते हैं सेपरेटली। तो देखिए, फॉर वालों का कहना है कि सब्सिडीज़ तो चाहिए ऑब्वियसली, तो किस लिए चाहिए, क्यों चाहिए, वाई सब्सिडीज़ आर रिक्वायर्ड, बिकॉज देखिए कोई भी न्यू टेक्नोलॉजी जब आती है, न्यू टेक्नोलॉजी इज़ मच मोर रिस्कियर, ठीक है, रिस्कियर। और आपको पता है कि पुअर पीपल, पुअर फार्मर या पुअर पीपल कोई भी हो, वोंट टेक रिस्क, ठीक है, क्योंकि उन लोग के पास जो है रिस्क लेने का मार्जिन जो होता है वो कम होता है। तो इस जगह पे अगर न्यू टेक्नोलॉजी जो कि सपोज़ मान लीजिए ये गुड है, दिस इज़ गुड फॉर द पीपल ऑफ द कंट्री, फॉर द पॉपुलेशन एज ए होल, लेकिन क्यों, क्या है कि न्यू टेक्नोलॉजी है तो उस पर क्या होगा, स्पेकुलेशन हो रहा है कैसा होगा नहीं होगा, इस वजह से कोई रिस्क उठाने नहीं जा रहा है। तो अगर इस जगह पे अगर सब्सिडी दे तो पीपल विल बी इनकरेज्ड टू अडॉप्ट न्यू टेक्नोलॉजी, ठीक है। एंड जब धीरे धीरे ये जब वाइडली अडॉप्ट हो जाएगा, जब सब कोई इसको यूज़ करने लगेंगे, मतलब जब धीरे धीरे क्या होगा कि इस लोगों को समझ में आया कि हाँ इस न्यू टेक्नोलॉजी से ज़्यादा फ़ायदा है, जैसे सपोज H5V सीड्स है, अगर उसमें सब्सिडी नहीं दिया जाता तो फार्मर्स लोग क्यों उसको ख़रीदते ज़्यादा दाम देकर, कोई कोई मतलब ही नहीं बनता, उनको हाई आउटपुट है ये तो बाद में समझ में आएगा जब वो फसल लगाएंगे, अगर लगाएंगे ही नहीं तो उनको समझ में कैसे आएगा, ठीक है। तो इसीलिए क्या है कि सब्सिडीज देना फॉर न्यू टेक्नोलॉजीज़ कभी कभी बहुत ज़रूरी हो जाती है, ठीक है। लेकिन इसमें फॉर जो डिबेट करते हैं इनका ये भी कहना है कि जब टेक्नोलॉजी व्हेन इट इज़ वाइडली अडॉप्टेड तब सब्सिडीज़ जो है उसको ख़त्म कर देनी चाहिए या फिर कम कर देनी चाहिए, ठीक है। सब्सिडीज़ मस्ट बी फेज्ड आउट व्हेन टेक्नोलॉजी इज वाइडली अडॉप्टेड, तो ये भी कहना है, ठीक है। और जो अगेंस्ट में क्या है कि जो अगेंस्ट में बात करते हैं वो लोग का क्या कहना है, जो काफ़ी इकोनॉमिस्ट है जो इसके अगेंस्ट में है सब्सिडीज़ के, उन लोगों का कहना है कि ये जो है टारगेटेड ग्रुप को फ़ायदा नहीं पहुंचा रहा है प्रॉपरली, टारगेटेड ग्रुप इज़ नॉट बीइंग बेनिफिटेड, बल्कि क्या हो रहा है कि जो सपोज़ बड़ी फर्टिलाइजर्स कंपनी है ये लोग ज़्यादा रिच हो रहे हैं। तो मतलब जिसको फ़ायदा पहुंचना चाहिए उसको तो फ़ायदा मिल नहीं रहा है, उल्टा क्या हो रहा है कि जिनको फ़ायदा नहीं मिलना चाहिए उनको फ़ायदा मिल रहा है, ठीक है। और एक क्या है कि प्राइसेस आर सिग्नल, ठीक है, यानी किस चीज़ का सिग्नल है, सिग्नल ऑफ अवेलेबिलिटी, ठीक है। तो अगर कोई आइटम पे अगर हम लोग उसकी उसमें सब्सिडी प्रोवाइड करेंगे तो पॉसिबिलिटी ये है कि जो लोग यूज़ कर रहे हैं उनको उसकी एक्चुअल वैल्यू पता नहीं चलेगी, ठीक है। सपोज़ अगर मान लीजिए अगर हम लोग के कंट्री में पेट्रोल प्राइसेस बहुत हाई है, ठीक है, पेट्रोल प्राइसेस आर क्वाइट हाई इन आवर कंट्री, ठीक है। लेकिन ये हाई का मतलब ये नहीं है कि हम लोग इस पे सब्सिडी बंद कर दे रहे या फिर कुछ, इस हाई रखने का एक और कारण ये भी है कि टू रिफ्लेक्ट इट्स स्कैर्सिटी, ठीक है। अगर हम लोग इसको लो प्राइस में अवेलेबल कराने लगे शुरू करेंगे तो क्या होगा कि मिसयूज़ होगा, ठीक है। तो सब्सिडीज़, यहाँ पे एक बहुत अच्छा लाइन लिखा है NCERT में, दैट इज़ सब्सिडीज़ प्रोवाइड इंसेंटिव फॉर वेस्टफुल यूज़ ऑफ रिसोर्सेज। तो लोग क्या होता है कि ज़्यादा वेस्टेज करना शुरू कर देते हैं। अभी मान लीजिए कि वाटर में सब्सिडी या फिर कहीं किसी इलाके में सपोज़ फ्री वाटर है, ठीक है,
एंड वो जो रीजन है, रीजन इज स्केर्स इन वाटर, ठीक है, बट फार्मर्स को क्या है कि फ्री वाटर मिल रहा है, तो आप बताइए कि यहाँ पे वेस्टेज होगा कि नहीं। ठीक है, बिल्कुल वेस्टेज होगा, क्योंकि वहाँ के जो फार्मर्स है उनको समझ में नहीं आएगा कि हमारी स्टेट में यहाँ पे वाटर की शॉर्टेज है। तो इससे क्या होगा कि जो ऑलरेडी जो एक रीजन में ये जो वाटर स्केयर्स है, ये और ज़्यादा स्केयर्स बनती जाएगी। ठीक है, तो प्रॉपर यूटिलाइजेशन हो सके किसी भी रिसोर्स की, इसीलिए क्या है कि सब्सिडी नहीं देना चाहिए। लेकिन एक और चीज़ भी है कि सब्सिडीज़ अगर बंद कर देंगे तो क्या होगा कि इसमें एलिमिनेटिंग सब्सिडीज़ विल इंक्रीज द इनइक्वालिटी। ओके, तो इसका रहना भी ज़रूरी है। सो एलिमिनेटिंग सब्सिडीज़ विल इंक्रीज द इनइक्वालिटी। और एक और जो बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि इसको जो फेज़ आउट करना चाहिए, ये प्रॉपर टाइम में होना चाहिए। इसका कारण ये है कि इट विल इंश्योर गुड कंपटीशन। ठीक है, जैसे कि हमने देखा रशिया का केस में, कैसे फार्मर्स लोग कैसे अच्छे फ्रूट्स के साथ ख़राब फ्रूट्स, सड़े गले फ्रूट्स भी रख देते थे, क्योंकि वहाँ पे कोई कंपटीशन नहीं था। लेकिन अभी मान लीजिए कि ये केस ऐसा होता कि फार्मर्स लोग एक दूसरे के साथ कंपीट करें, तो वो लोग चाहेंगे कि मेरा मेरा जो फसल हो उसकी क्वालिटी अच्छा हो बगल वाले की फसल से। तो इसलिए क्या है कि एक हेल्दी कंपटीशन जनरेट होता है। तो सब्सिडीज़ बंद करना भी ज़रूरी है एट प्रॉपर टाइम, नहीं तो क्या होगा कि सब्सिडीज़ रहेंगे तो फिर वो इंसेंटिव फॉर इम्प्रूवमेंट, वो जो रीज़न है इम्प्रूव करने का, वो कम जाएगा। ओके, तो अगर जब हम लोग 5 ईयर प्लान्स की इम्प्लीमेंटेशंस को देखते हैं एज ए होल एग्रीकल्चरल सेक्टर में, तो हम लोग ये बोल सकते हैं कि अल्टीमेटली क्या हुआ कि जीडीपी हम लोग की जो थी कंट्री की, वो तो बढ़ी, लेकिन जीडीपी ऑफ एग्रीकल्चर, ठीक है, जितना परसेंटेज पहले एग्रीकल्चरल सेक्टर जितना ये कर रहा था, क्या बोलते, कंट्रीब्यूट कर रहा था, वो कंट्रीब्यूशन लेस हो गया। ठीक है, इट वेंट डाउन इन कितना। लेकिन क्या हुआ कि एम्प्लॉयमेंट इन एग्रीकल्चरल सेक्टर, ये क्या हुआ, इस उस हिसाब से नहीं डिक्रीज हुआ। ओके, तो इसलिए इसका रीज़न क्या था, व्हाट वर इट्स रीजंस, कि मेरा आउटपुट तो डिक्रीज़ हो गया परसेंटेज वाइज एग्रीकल्चरल सेक्टर का, जो कि एक अच्छा ये इंडिकेटर है। ठीक है, ये जो जीडीपी ऑफ एग्रीकल्चरल सेक्टर डिक्रीज़ होना, दिस इज़ एन गुड गुड इंडिकेटर। क्यों? बिकॉज दिस इंडिकेट्स दैट एन इकोनॉमी इज़ डेवलपिंग, दैट इज़ इकोनॉमी इज़ नो मोर डिपेंडेंट अपॉन एग्रीकल्चर ओनली। इकोनॉमी में इंडस्ट्री का रोल आ रहा है, इकोनॉमी में टर्शरी सेक्टर का रोल धीरे धीरे बढ़ रहा है। दिस इज़ द ओनली रीज़न कि परसेंटेज वाइज जो जीडीपी के ऊपर जो कंट्रीब्यूशन है एग्रीकल्चर सेक्टर का, वो कम होते जाता है। लेकिन सिमिलरली एम्प्लॉयमेंट भी कम होना चाहिए, क्योंकि अगर एम्प्लॉयमेंट ओवरऑल नहीं डिक्रीज़ होगा तो फिर एग्रीकल्चरल सेक्टर में क्या हो जाएगा, डिसगाइज्ड एम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा। ओके, एंड क्या होगा कि इसमें एक क्लियर इंडिकेशन ये रहेगा कि जो टर्शरी एंड सेकेंडरी सेक्टर है वो उतना ज़्यादा लेबर को एब्जॉर्ब नहीं कर रहे जितना करना चाहिए था। इंडस्ट्रीज एंड टर्शरी सेक्टर ई वेर नॉट एबल टू, ओके, सो इंडस्ट्रीज एंड टर्शरी सेक्टर इज नॉट एबल टू एब्जॉर्ब एज मच एज मैन पावर विच वॉज नीडेड। एंड ऑल्सो ये जो रीज़न है, ये जो जिस कारण मतलब एम्प्लॉयमेंट नहीं कमा बट जीडीपी कम गया पर कंट्रीब्यूशन का, एंड इंडस्ट्रीज एंड टर्शियरी सेक्टर में उतना ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट नहीं हुआ, इसको एक मेजर फेलियर बताते हैं। ठीक है, मेजर फेलियर, ठीक है, मेजर फेलियर ऑफ द 5 ईयर प्लान्स, बहुत सारे इकोनॉमिस्ट इसको कहते हैं, ड्यूरिंग द टाइम ऑफ 1952-1990। नाउ वी विल बी डिस्कसिंग द
another sector, that is trade and industry. Okay, so this is the topic 2.4, trade and industries.